जय हिंद साथियों, सूप बनाने के लिए मैंने मटर, गोभी, ब्रोकली, शिमला मिर्च और धनिया की डंठल पतली पतली काट ली हैं। गाजर भी काट लिया और अदरक और लहसुन को बारीक बारीक काट लिया है। तेल में हम डालेंगे, बहुत कम तेल में डालेंगे सरसों के बीज। इसमें अदरक और लहसुन भूनेंगे हल्का सा, और बाकी सब्जियों को भी हाई फ्लेम पे भूनेंगे। उसके बाद हम इसमें थोड़े से मसाले डाल लेंगे। इसमें डालेंगे हल्दी, थोड़ा सा धनिया और थोड़ी सी लाल मिर्च। उसके बाद इसको हल्का सा भूनने के बाद हम डालेंगे सोया सॉस। सब्जियों को इसी तरह चलाते हुए हाई फ्लेम पे हम भूनते रहेंगे ताकि क्रंच बना रहे। अब हम इसमें डालेंगे पानी या वेजिटेबल स्टॉक, और इसको हम ग्रीन चिली या रेड चिली सॉस डाल लेंगे। थोड़ा सा विनेगर डालेंगे और इसको चलाएंगे। स्वाद के हिसाब से नमक और 1.5 चम्मच कॉर्नफ्लोर घोल के हम इसमें डाल लेंगे। 1 पाउच टमाटो केचप और कुटी हुई काली मिर्च इसमें 7-8 डाल लेंगे, और धनिया डाल के हम सर्व करेंगे।